أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزان من آج جنوری 1972 کی دو تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الانعام کی آیت 129 سے ہو رہا ہے. 6/129. سابقہ درس میں نقطۂ ماسے کا یہ تھا کہ وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا. کہ قوموں میں یہ بڑے بڑے لیڈر جو در حقیقت بہت بڑے مجرم ہوتے ہیں وہ سازشیں شروع کرتے ہیں. وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. یہ سازشیں کسی اور کے خلاف نہیں ہوتی, کرتے تو ہیں وہ یہ سمجھ کے کہ یہ دوسروں کے خلاف ہیں, لیکن در حقیقت وہ سازشیں خود ان کی اپنی ذات کے خلاف ہوتی ہیں, وہ اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں. اور اسی سلسلے میں بات آگے آئی تھی کہ پھر ایک انقلابی حادثہ آنے والا ہے کہ جس میں یہ جتنے بڑے بڑے اکابر ہیں صغار عند اللہ, یہ ذلیل و خوار ہوں گے, یہ اصغر بن جائیں گے. اور اسی سلسلے میں اب بات آگے چلتی ہے کہ یہ جب انقلاب آئے گا تو اس میں صورت کیا پیدا ہوگی. آیت شروع ہوتی ہے وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُم مِّنَ الْإِنسِ. عام ترجمے کے اعتبار سے تو یہاں بڑی الجھن پیدا ہوتی ہے کہ جس دن ہم ان سب کو جمع کریں گے اور ان سے کہیں گے کہ اے جن اور انس کے گروہ, یعنی جنہیں جمع کریں گے اور کہیں گے گروہ جن سے کہ تم نے گروہ انس سے کافی فائدہ اٹھایا, ان میں سے بہت سو کو اپنے ساتھ ملا لیا. فقال اولیاؤہم من الانس ربنا استمتع بعضنا ببعض. اور گروہ انس یہ کہیں گے کہ ہم نے ایک دوسرے سے بہت سا فائدہ اٹھایا. در حقیقت میں ابھی عرض کروں گا کہ اس کا مفہوم کیا ہے. فبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا, لیکن بالآخر وہ میعاد ختم ہو گئی ہماری سازشوں کی, جو کچھ ہم کیا کرتے تھے وہ دور ختم ہو گیا اور ہمارے اعمال کے نتائج کے سامنے آنے کا وقت آ پہنچا. اور ان سے کہا جائے گا کہ قال النار مثواكم خالدين فيها الا ما شاء الله ان ربك حكيم عليم. ان سے کہا جائے گا کہ تباہیوں اور بربادیوں کے جہنم میں اب تم داخل ہو جاؤ, یہی تمہارے اعمال کا یہی اجر ہے, یہی بدلہ ہے, یہی نتیجہ ہے. میں نے یہ عرض کیا تھا کہ یہاں جن اور انس دو لفظ آئے ہیں اور یہ اسی مقام پہ نہیں, قرآن کریم کے متعدد مقامات میں جن اور انس اکٹھے آئیں گے. ہمارے ذہنوں میں جنوں کے متعلق ایک عجیب سا تصور ہے, وہ جو جن چمٹ جایا کرتے ہیں, پھر وہ جنوں کو نکالنے کے لیے آیا اور عجیب عجیب پھر تواہم پرستانہ کہانی اور افسانے اس کے لیے مشہور ہے. کسی کا ذرا ان تک لیے کم ہے. یہ عام افسانے ہمارے ہاں مشہور ہیں
یہ جن کے متعلق تو تفصیلی گفتگو بعد میں کی جائے گی، ضمناً یا اشارتاً یہاں یہ عرض کر دوں کہ اس کائنات کی ایسی مخفی قوتیں جو یوں آنکھ سے نظر نہیں آتی، انویزیبل سی، اور اب تو وہ جتنی مخفی قوتیں اس سے پہلے تھیں آہستہ آہستہ وہ ساری محسوسات کے دائرے میں آتی چلی جاتی ہیں. لفظ جن کے معنی ہی ہیں جو نگاہوں سے پوشیدہ ہو. تو کائنات کی ایسی قوتیں جو عام انسانوں کی نیکڈ آئی سے پوشیدہ ہوتی ہیں انہیں جن کہا گیا ہے. لیکن یہ جن کے ایک معنی ہے، جہاں جن اور انس آتا ہے قرآن کریم میں، عربوں کے ہاں یہ دو چیزیں جو تھیں وہ دو آبادیوں کے متعلق بولی جاتی تھی. آج تو ہمارے ہاں کیونکہ کمیونیکیشن مواصلات اتنی عام ہو گئی ہے کہ عام دیہاتی زندگی اور شہری زندگی میں کچھ زیادہ فرق نہیں رہا، لیکن کچھ عرصہ پہلے خود ہمارے بچپن کے زمانے میں بھی جب ابھی اختلاط شہریوں اور دیہاتیوں کا اتنا عام نہیں ہوا تھا تو ان دونوں کی تہذیبیں بالکل مختلف ہوتی تھی ایک دوسرے سے. گاؤں والا کبھی شہر میں آ جاتا تھا تو بالکل اجنبی نظر آتا تھا، اور اگر شہر والا کبھی گاؤں میں چلا جاتا تھا، جسے گاؤں والے اب تک مجھے یاد ہے تمبی پاؤن والا کہندے ہیں سن، یعنی اتھے تمبی پاؤن والا جڑا سی پنڈ وچ اجنبی ہوندا سی، شلوار پہننے والا. گاؤں والوں میں کوئی بھی شلوار نہیں پہنتا تھا، تہمت باندھتے تھے. وہ ان کے خیالات، ان کی فکر، ان کی تہذیب، ان کا تمدن، رہن سہن، بود و ماد ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہوتے تھے. اور یہ تو پھر شہروں کی اور گاؤں والوں دیہات کی آبادی کا ذکر ہے. خانہ بدوشوں کی اور شہر والوں کی ان دو آبادیوں میں اندر جو فرق ہوتا تھا تہذیب و تمدن کا، وہ تو اب بھی کچھ نظر آتا ہے، اگرچہ وہ خانہ بدوش بھی اب شہروں کے بہت قریب آ کے بسنے لگ گئے ہیں. لیکن اسے ذرا دور پھیلا دیجئے اور 1400 سال پہلے عرب کی زندگی پہ نگاہ ڈالیے، اور عرب میں تو اب بھی قریب قریب وہی زندگی ہے. بہت تھوڑے سے شہر ہیں وہاں آبادیاں، اور باقی ساری آبادی ان کی صحرا نوردوں کی، خانہ بدوشوں کی، بدوؤں کی ہے. وہ شہروں میں اسی طرح سے آتے تھے جیسے یہ آپ کے خانہ بدوش، وہ کبو کوڑیاں والیاں، وہ کبھی چھاج اور چھاننی بنا کے، کبھی بچوں کے کھلونے بنا کے، کبھی کوئی چھوٹی چھوٹی گھریلو مصنوعات کی چیزیں بنا کے شہروں میں آیا کرتی تھی بیچنے کے لیے، یا یہ مداری اور قلندر اور اس قسم کے. اس سے زیادہ دن میں وہ یہاں رہتے تھے، شام کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہاں چلے جاتے ہیں یہ سب لوگ. اور عربوں کی صحرائی زندگی تو اس سے بھی بڑی مختلف تھی. وہ اکثر و بیشتر دیہات وہاں صحرا میں رہتے تھے، جنگلوں میں رہتے تھے، بیابانوں میں رہتے تھے، خانہ بدوشی کی ان کی زندگی تھی، اور وہ ایک مستقل طرز بود و مان کے حامل تھے. وہ یعنی ان صحرا نشینوں کی ایک خاص زندگی تھی اور شہر کی آبادیوں کی ایک خاص زندگی تھی. اسے آج مہذب زندگی کہہ لیجئے، ان کو کچھ وحشیوں کی سی زندگی کہہ لیجئے، لیکن بڑی متمیز تھی ایک دوسرے کے ساتھ. اور رورل اور اربن ایریاز کو ہمارے ہاں ابھی تک یہ دو اصطلاحیں موجود ہیں. ان کی صورت یہ تھی کہ یہ صحرا نشین کبھی کبھی شہروں میں آ جاتے تھے، وہی چھوٹی موٹی چیزیں ضروریات کی وہاں سے لے کے، نخلستان کی کچھ کھجوریں لی، وہاں سے شہد لیا، کوئی تھوڑا سا کبھی وہ اپنے انداز کا دودھ کا نکالا ہوا سا مکھن وہ لے آئے، شہروں سے اپنی ضروریات کی چیزیں وہاں لے گئے. اس سے پہلے گاؤں کی اور شہروں کی ہماری زندگی بھی ایسی ہوا کرتی تھی، لیکن جب کبھی اس قسم کی سازشوں کا موقع آتا تھا تو یوں سمجھیے جیسے الیکشن کے زمانے میں لیڈر تو شہروں میں ہوتے ہیں اور ووٹرز گاؤں میں ہوتے ہیں،
और फिर आपको मालूम है कि फिर वोटिंग के जमाने में ये शहरों के लीडर वहाँ गांव वालों के जाके कितनी भी मिन्नतें करते हैं, कितनी खुशामदें करते हैं, बताते यही है कि हम तो तुम में से ही हैं, हकीकत में यूं ही कारोबारी सिलसिले में शहर में जाके बस गए हैं। और 85% 85% वोट सुन के जो है उन वोट्स की बिना पे यहाँ ये फिर लीडर बनते हैं, फिर इकतदार पे हासिल कर देते हैं, और जब वो इलेक्शन खत्म हो जाता है तो आंख भी नहीं मिलाते एक दूसरे से। और उनमें से भी जो बाहर के देहात के इलाके वाले हैं वो भी अब जानते हैं, ये भी जब वोटें मांगने के जाते हैं तो वो सौदे करते हैं उनसे। लेकिन ये दोनों के बाहमी रवाबत ये किसी किस्म के भी क्यों ना हो, वो जो उसके बाद है तो इकतदारिया बनती है, उसके बाद जो आपके यहाँ अकाबर मुजरमीन जिन्हें कुरान ने कहा वो बनते हैं, वो अगरचे शहरों की आबादी जो है उनका तमद्दन, उनकी तहजीब, उनकी दौलत इनके काम आती है, गांव की आबादियां, देहात की आबादियां, सहरा नशीनों की आबादियों के आज की इस सलाह में जैसे मैंने कहा है उनके वोट्स भी तो इनके इकतदार का सुतून होते हैं। ये जो कुरान ने कहा है कि ये अकाबर मुजरमीन ये कुछ किया करते थे, तो ये अकाबर मुजरमीन होते तो थे ये भी शहरी आबादियों के बड़े बड़े लीडर, लेकिन इनकी कुव्वत का राज उन्हीं सहरा नशीनों में होता था, उन्हीं बदवी कबाइल में होता था। ये अरबी बदवी कबाइल जिसके हलीफ बन जाते थे, जिसके साथ मुआहदा दोस्तदारी का कर लेते थे, उसकी बड़ी कुव्वत हो जाती थी। सर वहाँ जितनी लड़ाइयाँ होती थी उनमें लड़ाइयों के सरगने तो ये शहरी आबादियों वाले होते थे, लेकिन उनके जमीयत, उनकी फौज, उनकी सिपाह, वो सारे ये सहरा नशीन बदरी कबाइल हुआ करते थे जो माले गनीमत के लालच में इनके साथ आ जाते थे। ये इनकी स्ट्रेंथ का राज था और ये उनकी जिंदगी थी उस जमाने की। अब ये दोनों मिलके एक कुव्वत या एक ग्रोह बनते थे और इनका नाम कुरान ने कहा है ये अकाबर मुजरमीन जो बस्तियों में रहने वाले थे वो इन बदवी कबाइल सहरा नशीनों की तईद से, उनकी तकवीयत से ये सारे जराइम किया करते थे। और कहा ये कि अब तो इनकलाबी दौर आ रहा है जिसमें ये सारे के सारे बांध के इकट्ठे करके सामने खड़े किए जाएंगे और उनसे पूछा जाएगा कि तुम ये कुछ किया करते थे, और वहां वो ये इकरार करेंगे। वो सहरा नशीन और ये शहरों की आबादियों वाले ये हैं जिनके लिए अरबों के यहाँ जिन और इंस की इस्तेलाह मुस्तमल। जिन कहते थे उन आबादियों को जो निगाहों से ओझल रहती थी सहराओं में, वादियों में, बाहर मैदानों में, और इंस वो मुआनसत वाले आपस में मिलजुल कर रहने वाले जो शहरी आबादियां कहलाती हैं। ये इस्तेलाह है, याद रखिए, कुरान करीम में जहाँ जिन और इंस आएगा वहाँ मुराद इनकी होगी सहरा नशीन बदवी और शहरों के रहने वाले महाजरात वाले जितने भी हैं, हजरियात वाले जिनको कहते थे, आपस में मिलजुल कर रहने वाली शहरी आबादी, ये अर्बन एरिया और वो रूरल एरिया वाले, ये है जिन और इंस से मुराद, याद रखिए। जहाँ इकट्ठे ये दो लफ्ज आएंगे इनसे यही मुराद होगी, तो वहाँ फिर इनसे पूछा जाएगा कि तुम्हारे आपस के रवाबत क्या थे। वो कहेंगे वो बाहर की आबादियों वाले कि ये ठीक है कि हमने इन शहर वालों से भी खासा फायदा उठाया था। और जैसा मैंने अर्ज किया कि आज समझने के लिए तो वो वोटिंग का जमाना ले आई है ना, उसमें फिर हर एक अपना अपना फायदा उठाता है। और ये इंस जो है शहरी आबादियों के सरगने ये कहेंगे कि ये ठीक है, हमने एक दूसरे को बरता, एक दूसरे को इस्तेमाल किया, अजीब लफ्ज है ये, कि हमने एक दूसरे को इस्तेमाल किया था और उसकी बिना पे हम ये सब कुछ किया करते थे। तो उनसे कहा जाएगा कि तुम सबके सब किसी तरह से मुजरमीन का ग्रोह हो, जरायम पेशा हो, इन जरायम में तुम सब इकट्ठे थे, इसलिए तुम सबका एक ही हशर होगा, वोट देने वालों का भी और जिन्हें वोट दिए गए थे उनका भी, इन सब का एक ही हशर होगा। और वो हशर है वो तबाही और बर्बादी। याद रखिए ये अजाब जहन्नम कयामत में तो जो आने वाला है बरहक है, उस पर हमारा ईमान है, लेकिन इस दुनिया में भी कौमों के ऊपर जो कयामत सुगरा गुजरती है उन तबाहियों को भी कुरान जहन्नम का अजाब कहता है जिस अजाब में हम मुबतला।
उनसे ये कहा जाएगा। और उसके बाद कहा कि कब कजाले का नवल्ली बाद अज़्ज़ालिमीना बादम दिमाग कानू यक्सबून। ये यहां नवल्ली है, मादे के एतबार से दो माने हो सकते हैं इसके, और मैं समझता हूं कि ये जो कबाब चला आ रहा है उस एतबार से तो ये माने होंगे कि इस तरह से मकाद प्रस्तों के ग्रोहों को एक दूसरे से मिला दिया जाता है, वो खा देहात की आबादी हो, सहरा नशीनों की आबादी हो, और खाद ये शहर वालों की आबादी हो, जब भी उनके मफाद में इश्तराक होता है तो फिर उनमें एक इख्तलात पैदा होता है, मिल जाते हैं। यूं तो आबादियां मुख्तलिफ होती हैं, अलग अलग रहती हैं, कोई भी उनमें कदरें मुश्तरक नहीं होती, लेकिन जराइम पेशगी के लिए उनके मफाद में इश्तराक जब होता है तो इस तरह से वो एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं। वो जो कुछ वो करते हैं, उनका जो कसब होता है, जो कुछ वो कमाइयां करते हैं, उनकी बिना पर एक दूसरे के साथ वो मिल जाते हैं, एक दूसरे के दोस्त हो जाते हैं। और अगर इसके दूसरे माने लिए जाएं तो ये वो भी एक माने हैं, वो एक वसी असूल की हैसियत से नजर आता है। दुनिया में एक जमात, एक ग्रोह, एक कौम जुल्म और सितम और गस्व और नहक पे उतर आता है। उसका सही तरीका तो ये है कि कोई ऐसी जमात तैयार हो कि जो जालिम को सजा देने के लिए उठे, उनके जुल्म खत्म करने के लिए ताकत फराहम करे, और इस तरह से उनके मजालिम की जगह मजालिम से इंसानियत को नजात दिला के अदल और इंसाफ का एक माशरा कायम करे। एक शक्ल तो उसकी ये है, लेकिन दूसरी शक्ल ये भी है कि एक किस्म का लुटेरों का ग्रोह जो है उसके ऊपर को उसी किस्म का दूसरा लुटेरों का ग्रोह आगे चढ़ जाए और वो उनको दबा दे, और दबाने के बाद खुद उस किस्म की लूट खसूट में मसरूफ हो जाए। गोया ये भी अंदाज है, और आज हमारे दौर में तो अंदाज ही ये है। जुल्म की जगह इंसाफ कायम करने वाला ग्रोह तो आज दुनिया में कहीं नजर ही नहीं आता। आज की तो सारी सियासत ही है बैन अल-अक़वामी किया और मिल गया, ऐसी ही नजर आती है कि हर गुर्ग को है बर्राए मासूम की तलाश, और उसके लिए भी कुरान कहता है कि एक शक्ल यह भी होती है कि एक ग्रोह जो जुल्म सितम पे उतरता है उसके ऊपर एक उसी किस्म का दूसरा जालिमीन का ग्रोह जो उससे ज्यादा ताकत रखता है वो उस पर गालिब आ जाता है, और इस तरह से इसे उसके हाथों से सजा मिल जाती है, और फिर उसके लिए उस किस्म का कोई दूसरा ग्रोह आ जाता है उसे उसके हाथों से सजा मिलती है। सजाएं तो इनको मिलती रहती है, एक दूसरे के हाथों से मिलती है, ग्रोह दोनों मुजरमीन के होते हैं। ये भी एक मफहूम है, और ये चीज तो जैसा मैंने अर्ज किया नजर आ रही है दुनिया की सियासत में कि आजकल तो जालिमीन को अगर कोई किसी किस्म की सजा मिलती है तो वो उसी किस्म के और ग्रोह जालिमीन या मुजरिमीन होता है जो ज्यादा कुव्वत फराहम कर लेता है, उसके हाथों से इस पहले ग्रोह को सजा मिल जाती है। थोड़े अरसे के बाद ये जब वही कुछ करने लग जाता है तो फिर कोई इसी किस्म का और ग्रोह उनके ऊपर चढ़ दौड़ता है। तो बहरहाल दोनों माने के एतबार से ये आयत जो है हमारे सामने है, कहा या माशर जिन्न वाल इंस अलम जातकुम रुसुल मिनकुम यकुसूना अलैकुम आयाती व युनज़िरूनकुम लिका यौमिकुम हाज़ा। उनसे उस वक्त कहा जाएगा ऐ ग्रोह जिन्न और इंस, क्या तुम्हारे पास हमारे पैगाम पर नहीं आए थे, क्या उन्होंने तुम्हें नहीं बताया था कि इस जुल्म और सितम में खल्ब और नाहब और हसब और इसके साल का नतीजा और अंजाम क्या हुआ करता है, क्या तुम्हें इससे मुत्तले नहीं कर दिया गया था, तुम्हें बाखबर नहीं कर दिया गया था, तुम जानते नहीं थे कि जुल्म का अंजाम तबाही हुआ करता है, ये मालूम नहीं था तुम्हें। ये अभी आगे आयत आती है असूली तौर पर, और ये बड़ी अहम आयत है कि इन्हें पहले बाखबर किया जाता है, इनको बताया जाता है कि ये जो तुम्हारी रविश है इसका अंजाम क्या होने वाला है। कहा कि क्या तुम में से ही तुम्हारे पास पैगंबर ये पैगाम लेकर नहीं आए थे कि ये रविश जो तुमने इख्तियार कर रखी है इसका नतीजा किस कदर तबाही और बर्बादी है।
क्या वो तुम्हें इस बात से आगाह नहीं करते थे कि ये जो तुम्हारे इस अंदाज के अमाल हैं उनके नतायज किस तरह से तुम्हारे सामने आकर रहेंगे। ये चुनौत कालू शहीदना अला अनफुसना, उस वक्त इसकी मजाल ही नहीं होगी कि कोई इनकार कर दे जब इस तरह से कोई रेड हैंडेड जिसे कहते हैं पकड़ा जाए मुजरिम, तो उसके बाद वो इनकार क्या कर सकता है। और कानून मकाफात अमल की रूह से तो जब इन अमाल के नतायज सामने आते हैं तो फिर तो मजाल इनकार होती नहीं। कुरान ने इन मुकाम पे कहा है कि वो खुद अपनी जात के खिलाफ शहादत दें। वो जो तमसीली अंदाज में कुरान बताता है ना कि वो हाथ और पांव उनके खिलाफ शहादत देंगे, उनकी जिल्द उनके खिलाफ शहादत देगी, उसके माने ये होते हैं कि उस वक्त वो दूसरे मकाम पे है कुरान में कि ये जो आज माजरत से और झूठी बहाना साजी से इस किस्म के चीजों से ये अपने जराम छुपाने की कोशिश करते हैं, उस वक्त इसका मौका नहीं होगा, इसकी गुंजाइश नहीं होगी, कोई इस चीज को छुपा नहीं सकेगा। तो कहते हैं कि जो माफी सुदूर होता है वो भी उस वक्त सामने आगे रहेगा। कानून मकाफात की रूह से तो फिर कोई चीज छुपती नहीं है। और ये चीजें तो आज छोटे से पैमाने पर भी आप देख सकते हैं कि ये बड़े बड़े अकाबरे मुजरमीन दौरे इकदार में अपने जो कुछ वो करते हैं उस पर पर्दे पड़े रहते हैं। यूं ही वो कुर्सी से नीचे उतरते हैं तो आप देखिए वो पर्दे फिर किस तरह से उठने शुरू हो जाते हैं और एक एक चीज उनकी मुनस्ताए शहूद पे आ जाती है, दुनिया के सामने आ जाती है, पब्लिक के सामने आ जाती है। ये तो अभी छोटे से पैमाने पे ही है, ये तो अभी उस दौर में है कि जहाँ एक जुल्म सितम के दौर के बाद हक इंसाफ या अखदार इंसानियत का दौर नहीं आता। अगर वो दौर कहीं आ जाए तो फिर तो पूछो नहीं कि क्या क्या राज है सर बस्ता फिर लोगों के सामने मुनकशफ होकर नहीं आ सकते। और जैसे कुरान ने फिर उखरवी जिंदगी कहा है तो उसमें तो सवाल ही नहीं किसी चीज के छुपे हुए रहने का, पोशीदा रहने का। वहां तो दिल में गुजरने वाले ख्यालात भी एक अमाल के नतायज की शक्ल में सामने आ जाएंगे। एक एक शय का कुरान के अल्फाज में वजन होगा, उसके माने ये है कि हर शय का नतीजा इंसान के सामने आ जाएगा। तो कहा कि वो उस वक्त खुद अपनी जात के खिलाफ गवाही देंगे। तो बात ये हुई कि जब उन्हें बता भी दिया गया था कि इसका अंजाम ये होने वाला है, फिर ये भी नहीं कि वो उससे नावाकिफ थे, जब वो अपने खिलाफ शहादत देंगे तो इसके माने ये है ना कि उन्हें एहसास था कि ये चीज यूं है। और कौन नहीं जानता आज के जुल्म एक बुराई है, बुराई बुराई होती है, क्यों फिर ये लोग उसमें मुबतला होते हैं। कहा कि वगरत हमुल हयात दुनिया, ये जो पेशवा उफ्तादा मफाद होते हैं, मफाद आजला करीब ही पड़े हुए फायदे, ये धोखा दे देते हैं इंसान को, ये फ्रेम दे देते हैं। जानता है वो सब कुछ, इनके फ्रेम में आ जाता है। ये कुरान करीम की इस्तलाहें हैं, ये मफाद आजला जिसे हमने कहा है, जिसे वो हयात दुनिया कहता है। असल में तो इस दुनिया की जिंदगी के अंदर ये जितना साजो सामान है वो इंसान ही के तमत्तु के लिए है। इंसान से तो कहा गया है कि इनको मुसख्खर करो, इनसे फायदा उठाओ। तो ये चीजें जो कुरान में कहीं कहीं आती है ना कि ये हयात दुनिया इनको तबाह कर देती है और ये इसके फ्रेम में आ जाते हैं, तो इसके माने नहीं है कि कुरान इन चीजों से नफरत दिलाता है। वो कहता ये है कि दो चीजों का तकाबुल जब हो, एक चीज ये है कि इंसान मुस्तकिल अकदार इंसानियत जिसे कवानीन खुदाबंदी कहते हैं उसको सामने रखे, और दूसरी चीज ये है कि उनसे एराज बरते और जो मकाद जल्दी से हासिल हो जाने वाला है उसी को अपनी निगाह के सामने रखे। मसलन ये चीज के इंसान को रुपए की जरूरत है, अमाने ज़िस्त की जरूरत है, कुरान इससे नफरत नहीं दिलाता। वो कहता ये है कि एक तरफ ये सूरत पैदा होती है कि कोई शख्स आता है रिश्वत में किसी शख्स को 10,000 रुपए ऑफर करता है और उससे एक गलत काम कराना चाहता है। अब यहाँ आके टाई पड़ गई, एक इंसानियत की कदर में या कुरान के कानून में
और दूसरी तरफ इसे वो कहता है मफादे आजला, यूं ही जल्दी से हाथ आ जाने वाला फायदा। 1000 रुपया वो कमा सकता है, उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है, उसके लिए वक्त दरकार है, और ये एक ऐसी चीज है कि वो फौरन हाथ में आ जाता है। ये है जिसे वो कहता है मफादे आजला, फौरन हाथ में आ जाने वाला। कहता जब ऐसे मवाके आते हैं तो ये बड़ा टेस्ट होता है इंसान का कि वो इस किस्म के मफादे आजला को तरजीह देता है या वो जो असूल और कदर इंसानियत है उसको तरजीह देता है। अगर वो मफादे आजला को कुर्बान कर देता है इस कदर के ऊपर तो ये जिंदगी इंसानियत की यानी मोमिन की जिंदगी है, और अगर वो इस असूल से एराज बरतता है और मफादे आजला को तरजीह देता है तो ये कुफर की जिंदगी है, किसको वजूर की जिंदगी, ये तबाहियों की जिंदगी है। ये है माने इस चीज के कि उनको दुनियावी जिंदगी की मता या इस किस्म की चीजें फरेब दे जाती है। ये जिस कदर ओवरनाइट मिलियनियर बनने वाले लोग होते हैं वो इस फरेब में आ जाते हैं मफादे आजला जो है हासिल करने के लिए। वो कहा कि इन लोगों को इसका इल्म तो था कि इन चीजों का नतीजा ऐसा होता है, तो कहा कि फिर ये क्यों ऐसा इन्होंने किया। जवाब दिया कि ये मफादे आजला जो करीबी पड़े हुए मफाद थे उनके फ्रेम में ये आ गए और इन्होंने ये कुछ किया, वरना आज जब के वो कैफियत नहीं रही तो ये खुद अपने किए पर नादिम है, अपने खिलाफ आप शहादत दे रहे हैं कि वाकई ये बड़ी ज्यादती थी जो हम लोगों ने की। सब पानी लगा दी वशाहिदु अला अनफुसिहिम अन्नहुम कानू काफिरीन। ये उस वक्त इन असूलों से इन अखदार से सरकशी बरतते थे। आज खुद अपने खिलाफ आज ये शहादत दे रहे हैं। इनके जरायम कुछ ऐसे नहीं है कि जिनकी तहकीकात के लिए किसी कमीशन बैठाने की जरूरत पड़े, इनकी तो अपनी पूरी जिंदगी सिर से पांव तक एक शहादत है इनके खिलाफ। इन्होंने क्या किया था, खुद अपने खिलाफ शहादत दे रहे हैं। ये है वो असूल जो मैंने अर्ज किया था। कुरान बताता है जाले का अल्लम यकुर रब्बू का मुहले कल कुरा बेजुल्म व अहलुहा गाफिलून। हम कभी ऐसा नहीं करते कि किसी बस्ती किसी कौम को इसका इल्म ना हो कि गलत चीज क्या है और सही चीज क्या है और हम उन्हें तबाह कर दें। बड़ी अजीब असूल की चीज। कानून से आगाह करना ये निहायत जरूरी चीज है हुकूमतों के लिए। ये पहले बताना कि गलत क्या है और सही क्या है। अगर कानून ये बनता है कि कीप टू दी लेफ्ट, बाएं हाथ की तरफ चलो दाएं की तरफ ना चलो, कानून बनाना ही काफी नहीं है, इस कानून से आगाह करना भी जरूरी है। और जब इसे आगाह कर दिया जाए तो उसके बाद फिर ये जुर्म होगा अगर वो इसकी खिलाफ वर्जी करता है। अगर कानून से आगाह ही ना किया जाए तो उसकी खिलाफ वर्जी जुर्म नहीं हो सकती, और फिर कानून भी बनाया जाए तो उसको रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं देना चाहिए, यानी पहले जो कुछ हो गुजरा है उसका इतलाक कानून का उस पर नहीं होना चाहिए। ये चीज आज नहीं अजीजा ने मान, पुराने करीम ने 1400 साल पहले ये असूल मुकर्रर किए थे। जब भी उसने कोई हुक्म दिया है तो उसके बाद ये कहा है इल्ला मा कद सलफ, जो पहले हो गया वो हो गया, उस पर नहीं ये अप्लाई करेगा कानून। बड़ी बुनियादी चीज है कानून की ये अजीजा। और इसी तरह से उसने ये कहा कि कभी ऐसा नहीं हम करते कि किसी ग्रोह को किसी जमात को किसी कौम को बताया न जाए कि गलत क्या है और उसको पकड़ लिया जाए उस गलती की बिना पर। और ये जो सिलसिला है अंबिया इकराम का, कुरान करीम ने जो सिलसिला रुश्द हदायत शुरू किया उसके भी माने ये थे कि पहले आके उनको बता दिया जाए कि गलत क्या है और सही क्या है, और फिर उसके बाद अगर वो गलत रविश को नहीं छोड़ते तो फिर उनकी गिरफ्त हो। ये आज की दुनिया में तो सूरत ये है
کہ یہ جتنے آپ کے ہاں غلط اور صحیح کی چیزیں ہیں, اب کہیں بھی ایسا نہیں کہ کسی قوم کو ان کا علم نہ ہو. خود قرآن کریم کی جتنے اقدار ہیں, جتنے اصول ہیں, قریب قریب وہ سارے کے سارے, اگر پورے سارے نہیں ہیں تو بیشتر ان کا حصہ جو ہے وہ یونیورسل ایتھکس کی حیثیت اختیار کر چکا ہے, عالمگیر ضابطہ اخلاق بن چکا ہے. آپ یو این او کے چارٹر کو اٹھا کے دیکھیے, ان میں جو حقوق انسانیت دیے ہوئے ہیں ان میں کنوں بیش 75% ایسے ہیں کہ جو خود قرآن میں موجود ہیں, کچھ غلط ہے ان میں, اور قرآن میں جو ان کا اضافہ یا ان کی جگہ ہے وہ ان سے کہیں آگے جاتے ہیں. لیکن کم از کم اتنے تو ایسے ہیں کہ جنہیں تمام اقوام عالم نے اپنے ہاں کے متفقہ منشور کی روح سے تسلیم کیا ہوا ہے. کون سی قوم ہے آج دنیا میں جو یہ نہیں جانتی کہ کمزور اور ضعیف قوموں کے اوپر قوت سے غلبہ حاصل کرنا یہ ظلم ہے, یہ استحصال ہے؟ کون سی قوم آج یہ نہیں جانتی کہ مکاری اور فریب, جھوٹ, چوری, ڈاکہ زنی انفرادی ہو یا قومی حیثیت سے ہو, یہ جرم ہے؟ کون سی قوم ہے کہ جن کے ہاں کے تعزیرات کا جو مجموعہ ہوتا ہے, کوڈ ہوتا ہے, قانون کی کتاب ہوتی ہے, ان میں ان چیزوں کو جرم نہیں قرار دیا گیا؟ یعنی آج جو سلسلہ رسل و رسائل کی اس قدر فراوانی سے کیفیت یہ ہے کہ ساری دنیا ایک برادری سی بن گئی ہوئی ہے. یہاں کوئی چیز اور ایسی ہے نہیں جس کے متعلق کوئی قوم یہ کہے کہ صاحب ہمیں اس کا علم نہیں تھا کہ یہ چیز جرم ہے, یہ ظلم ہے, یہ ناانصافی ہے, یہ خلاف انسانیت ہے. کوئی کام بھی اب نہیں کہہ سکتی. اور یہ وجہ تھی عزیزان ایمان کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر سلسلہ نبوت کو ختم کر دیا گیا. پہلے یہ سلسلہ رسل و رسائل اقوام میں اس طرح عام نہیں تھا. عام کیا تھا ہی نہیں اس زمانے میں, تو ساری بستیاں ساری قومیں مقامی ہوتی تھیں. مقامی طور پر ان کے اندر ایک پیغام بار آتا تھا, اس کے پیغام کا دائرہ بھی اسی قوم تک, اسی بستی تک, اسی علاقے تک محدود ہوا کرتا تھا. آہستہ آہستہ سلسلہ بڑھنا شروع ہوا تو جیسا کہ میں لکھا کرتا ہوں, انسانیت پھر بلوغت کے سن میں جا پہنچی. اب اس کے بعد دور ایسا شروع ہونا تھا جس میں علمی ترقیوں سے آہستہ آہستہ یہ جتنے بعد اور فاصلے تھے درمیانی, یہ کم ہونے تھے, پھر ختم ہو جانے تھے. پوری انسانیت کو ایک برادری بننا تھا. اسی لیے ایک ایسا نبی پھر مبعوث کیا گیا کہ جسے کہا کہ تو پوری نوع انسانی کے لیے نبی, پوری انسانیت کی طرف پیغام بر ہے, اور اس کے پیغام کو محفوظ کر دیا. اور اس کے بعد آپ نے یہ دیکھا کہ آہستہ آہستہ وہ پیغام ساری دنیا کے اندر کس طرح سے پھیل گیا. اس لیے دنیا کو اب ضرورت ہی نہیں ہے کسی نبی کی, کسی معذور من اللہ کی, کسی آسمان سے آنے والے کی. وہ جو کچھ ایتھیکل کوڈ تھا, جو اقدار انسانیت تھے, وہ تو اس قدر عام عالمگیر ہو گئے ہیں, گھر گھر میں رکھا ہوا. جو منکر اور کافر ہیں ان کے گھروں میں بھی قرآن موجود ہے, ان کی زبانوں میں قرآن موجود ہے, عالمگیر ایسے تھے. اسی لیے اس کے بعد اب کسی آنے والے کی ضرورت نہیں. یہ تصور ہی غلط ہے. ختم نبوت کے منافی ہے, نام آپ کچھ بھی کیوں نہ رکھ لیں اس کا. اب صرف یہ ضابطہ اقدار انسانیت ہے جسے قرآن کریم آپ کہتے ہیں, اور وہ عام ہو چکا ہے عالم انسانیت میں. اس امت کا فریضہ یہ تھا اس کے بعد کہ اس کو یہ عام کرتے چلے جاتے. نبوت اور رسالت تو ختم ہو, رسول تو آنے بند ہو گئے تھے. جسے رسالت کہتے ہیں, پیغام کا پہنچانا دوسری جگہ, یہ اس امت کا فریضہ تھا. بہرحال میں کیا یہ رہا تھا کہ قرآن نے جو کہا ہے کہ کوئی بستی کوئی قوم ہلاک نہیں ہوتی تا وقت ہے کہ اس کو پہلے بتانا دیا جائے کہ جرم کیا ہے جن کے وہ مرتکب ہو رہے ہیں. تو آج اس دور میں تو کوئی قوم دنیا کی کہہ نہیں سکتی کہ ہمیں علم نہیں تھا کہ جرم کیا ہے اور ظلم کسے کہتے ہیں. سر اب تو ہر ایک چیز میں آ چکی ہیں یہ باتیں, ہم سے زیادہ بہتر طور پہ وہ قومیں جانتی ہیں ان چیزوں کو. ذالک ان لم یکن ربک مہلک القرا بظلم واہلھا غافلون, ہم یہ نہیں کرتے.
और इसी बिना पर दूसरे मुकाम इधर तो ये है कि ये जो जरायम हैं उनके उनकी सजाएं इस तरह से उसी कानून के मुताबिक मिलती हैं, उसी कानून के मुताबिक जो अच्छी बातें की जाती हैं। कुरान कहता है वले कुल्लिन दराजातुम मिम्मा अमिलू। अब जो मदारज भी कायम होते हैं, दराजात भी कायम होंगे या होने चाहिए, वो आमाल के बदले में होने चाहिए। हसब और नसब के वो तमाम इम्तियाजात जो इससे पेश तरह अहले जाहिलियत में थे खत्म हो गए। इससे पहले ये था कि किसी का काम या जौहर या मेरिट जो थे वो मेयार नहीं बना करते थे, बल्कि देखा यह जाता था कि किसका बेटा है। और अब भी तबाह होने वाली कौमों में यही मेयार है कि किसका बेटा है, और यही तो है जो तबाही का मूजब बनते हैं। अकरबा नवाजी जिसे अब आप कहते हैं, निकुटिज्म, फेवरेटिज्म, ये सारी चीजें वो हैं कि जो इस मेयार के खिलाफ। कुरान ने मेयार दिया 1400 साल पहले वाले, कुल्लिन दराजातुम मिम्मा अमिलू। याद रखो मदारिज जो है ये मुतय्यन होंगे हर एक के जौहर जाती और उसकी सीरत और किरदार के मुताबिक, ना कि उसकी नस्बतों के मुताबिक जो इजाफी होती है। किस खानदान से है ये, किस कौम से है। और अब तो वो पुरानी वो जो जातें गोते थी उनकी जगह एक नई किस्म की जातों गोतों ने ले लिया है। ये बड़ी बड़ी फैमिलीज वेल्थ की बिना पे, दौलत की बिना पे जो बनती, या एक बिरादरी जो आला दर्जे की मुलाजमतों की बिना पे कायम होती। CSP एक अलग बिरादरी होती, PCS एक अलग बिरादरी होती है। तो ये जो बड़े बड़े मुतमज्जल खानदान है उनकी बिरादरी अलग होती है, दायरे मुख्तलिफ हो गए हैं, असूल वही रहे हैं। लेकिन इंसानियत के मुताबिक असूल यही था कि लिकुल्लिन दरजातुन मिम्मा अमिलू, हर एक का दर्जा सोसाइटी के अंदर उसके जौहर जाती और सीरत किरदार की बिना पर मुतय्यन होना चाहिए, ना कि इजाफी नस्बतों की रूह। कहा यह हमारा असूल, कमारबों का बेगाफिलिन अम्मा या मदून। बहरहाल वो कहता है कि तुम अपने यहां कोई भी मेहार मुकर्र कर लो, जो जीता है मुकर्र कर लो, तुम्हें आजादी हासिल है। लेकिन खुदा तो ये जानता है कि कौन क्या करता है उसके यहां। तो फिर बहरहाल ये जो मदारिज मुतय्यन होते हैं वो अमाल और जौहरे जाती की बिना पर ही होते हैं। जितना जीता है तुम बड़ा बन जाओ, मकाफात अमल की रूह से तो फिर वो अकाबर असागर एक दिन बनते हैं साहेब। खुदा तो जानता है ना कि तुम क्या करते हो। तुम उसको तो फरेब नहीं दे सकते, दुनिया को फरेब दे सकते। इसके बाद अजीजा ने मन वो अजीम आयत और रसूल आ रहा है कि जो आज वाकई हमारे लिए खून के आंसू रुला देने वाला है। रसूल ये है कि तुम में से जिसका जी चाहे बड़ा बन जाए, अफराद में से ऐसा कोई करे, अकवाम में से ऐसा कोई करे, जुल्म और ज्यादती, गसब और नहब और सलब की बिना पर जितनी जी चाहे दौलत कुव्वत इक्तदार इकट्ठा कर ले, कोई कौम इस बिना पर जितना जी चाहे अपने आप को समझ ले कि मैं बुलंदियों पे पहुंच गई हूं। कहा कि खुदा के कानून मकाफात की रूह से भी एक मेयार है इन चीजों का, और सुनिए अजीजा ने मन के वो मेयार क्या है। वह रब कल गनी हो जुर्रहमत, अजीब अल्फाज आए हैं। पहली चीज तो ये है कि खुदा तुम में से किसी का मोहताज नहीं। अदल और इंसाफ के लिए, कानून के मुताबिक फैसले करने के लिए, ऐसे फैसले के जिसमें किसी की रूह रियायत मलहूज न हो, इसके लिए जरूरी है कि ये फैसले करने वाला जो है वो ऐसी पोजीशन में हो कि किसी का मोहताज और लागू ना हो। जो ही वो किसी का मोहताज हुआ वो फिर बेलाग फैसला नहीं कर सकता। कहा कि हमारे यहां के फैसले जो है वो कानून के मुताबिक होते हैं, और वो इसलिए होते हैं कि रब्बो कल गनी, हम मोहताज नहीं है किसी के, ना किसी पार्टी के,
न किसी दौलतमंद के, न किसी सनअतकार के, न किसी बहुत बड़ी मिल वाले के, न किसी हुकूमत वाले के, न किसी कौम के, हम मोहताज ही नहीं है किसी। इसलिए हमारे यहां से जो फैसला नाफिज होगा वो बिला रू रियायत के होगा, खालिस कानून पे मबनी होगा। अगले नजदीक और रहमत है, और फिर हमारे जो फैसले होंगे उनकी बुनियाद ये होगी कि हमारे सामने पूरी नव इंसानी की परवरिश, नव इंसानी का मफाद कुल्ली, ये हमारे सामने है। हम जोर रहमत हैं, ये नहीं है कि किसी पर जुल्म करने के लिए हम अपनी कुव्वत का इस्तेमाल कर लें। हम तो बड़ी कुव्वतों के मालिक हैं, लेकिन हमारी कुव्वत का इस्तेमाल हमेशा नव इंसानी के लिए रहमत बनकर आता है। वो रहमत क्या है? दूसरे मकाम पे कुरान करीम ने जालिम और मुस्तबिद कौमों की तबाही के बाद कहा, वक्त दाबिर कौम अल्लज़ीन, कि खुदा ने जालिम कौम की जड़ काट दी। ये अल्फाज आए कि इस तरह से खुदा ने जालिम कौम की जड़ काट दी, और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप गौर कीजिए कौन सा मकाम आया है ये अल्हम्दुलिल्लाह का। जालिम की जड़ कट जाना मजलूमों के लिए बायस रहमत है, और ये जो अल्फाज आए हैं ऐसे हैं कि जालिम की जड़ कटने के बाद जैसे मजलूम दुनिया बिला साख्ते पुकार उठे कि अल्हम्दुलिल्लाह। इकबाल ने जो सिमटा की इसको चार लफ्जों में कहा है कि मर गए तो अहले जहां रा जिंदगी, जालिम की मौत दुनिया के लिए जिंदगी का मुझे बनती है। ये ठीक है, जालिम की मौत पर या उसकी तबाही पर मजलूमों से पूछिए कि उनके लिए ये क्या मकाम अलहमद होता है। और ये अलहमदियत यहां क्यों आई है कि वो रब्बुल आलमीन है, तो किसी एक खास ग्रुप का परवरदिगार नहीं है, वो पूरी आलम इंसानियत का परवरदिगार है। और उसकी रबूबियत और परवरदिगारी का तकाजा ये था कि ये जो उसके रास्ते में जालिम और गासिर बनकर खड़े हो गए थे, इनको हटा दिया जाए, इनको रास्ते से हटा दिया जाए, तो ये जितनी नव इंसानी है उसकी परवरिश हो जाती है। वो पानी जो इनके हारे के खेतों में जाना था, रास्ते में गांव का बड़ा लंबरदार चौधरी जो है उसमें बंद लगा ले और अपने ही खेत की तरफ ले जाए, तो बेचारे गरीब जईफ नातमा जिम्मेदार कलेजा में सोच के रह जाते हैं, कुछ कर नहीं सकते। और अगर कोई इस किस्म का हाकिम आ जाए कि वो आके उनके बंद को तोड़ के पानी उनके खेतों तक पहुंचा दे, तो उनकी जुबान से बेसाख्ता अल्हम्दुलिल्लाह निकलेगा ना। इसलिए वो ये कहता ये है कि हम गनी हैं, इसलिए हम जो फैसला करते हैं तो उसमें कोई रू रियायत नहीं, कि हमारी कोर नहीं दबती किसी से। और जो फैसला करते हैं तो ये नहीं कि एक जुल्म की जगह उससे बड़ा जुल्म हम आयद करते हैं। जालिम कोई जड़ इसलिए काटते हैं कि उसमें मजलूम इंसानियत की परवरिश और परवरदेगारियत जो है उसका राज पिन्हा होता है। हम जोर रहमत वाक़ हुए हैं। अब ये गौर फरमाइए कि ये उसका गनी होना और जोर रहमत होना जो है उसका तकाजा क्या है, और वो अमली दुनिया में आता किस तरह से है। कहता वो यूं आता है, तो पुकारता है जालिम और गासिब कौम, उन ग्रोहों को जो इंसानियत का खून निचोड़ के पी जाने वाले हैं। वो कहता है कि इन यशा युज़हिब कुम व यस्तख्लिफ मिन बादिकुम मा यशाओ कमा अंशाकुम मिन ज़ुर्रियत कौमिन आखरीन। वो कहता है समझ लो इस बात को, नोशे हो इसे सुन लो कि हम क्या कर सकते हैं। ये नहीं कि तुम में से किसी एक फर्द को खत्म कर दें, किसी एक पार्टी को खत्म कर दें। सुन रखो कि हमें ये कुव्वत, हमारे कानून मकाफात में ये कुव्वत है कि तुम पूरी की पूरी कौम को तबाह करके उसकी जगह एक दूसरी कौम को ले आए। इसे कानून इस्तेबाद और इस्तेखलाफ कौमी कहा जाता है, एक कौम की जगह दूसरी कौम ले ले, एक ममलकत एक कौम के हाथों से निकल जाए और दूसरी कौम के हाथ में चले। कहा कि इस जुल्म के पैमाने को इतना न छलकने दो,
याद रखो कोई चहेती काम नहीं हमारे नाते, और हम किसी के लागू भी नहीं है कि दबते हो किसी से कि लिहाज कर जाए उसका। और फिर दूसरी चीज ये है कि हमारे सामने तो इंसानियत की मफाद कुली है, किसी ग्रोह का नहीं है। हमारा कानून ये है, इसलिए सुन लो बोशे हो इससे कि हम क्या किया करते हैं। हमारा कानून क्या किया करता है, किया ये करता है कि एक काम की जगह दूसरी काम को ले आया करता है। सुना अजीजा ने मन कुरान क्या कह दिया और कहा कि ये हमारी धमकी खाली खुली धमकी नहीं है कि तुम कह दो कि साहब यूं ही एक डांट पिला दी है। इन्ना मा तू अदूना लातिम, याद रखो जो कुछ हम कहते हैं आगे रहेगा तुम्हारे सामने। वमान तुम बेमोजीन, तुम हमें बेबस नहीं कर सकते। तुम कितनी बड़ी कुवतों के मालिक क्यों ना हो, याद रखो यही नहीं है कि हम तुम में से कुछ अफराद को हटा देंगे, उसकी जगह दूसरे अफराद ले आएंगे। तुम बिल्कुल नहीं, पूरी की पूरी कौम को वहां से बदल देंगे और उनकी जगह दूसरी कौम ले लेगी। ये भी तो हो सकता जैसे पहले कहा था कि एक जालिम कौम की जगह दूसरी जालिम कौम ही क्यों ना आ जाए, ऐसा भी है। लेकिन दूसरी जगह कुरान ने यह कहा है कि ऐसी भी सूरत है कि बेहतर कौम आए उससे। लेकिन याद रखो ये जुल्म हक करने वाली कौम को मालूम होना चाहिए कि हम एक कौम की जगह दूसरी कौम ले आया करते हैं। तारीख इंसानियत पे निगाह डाली अजीजा ने मान, कितनी बड़ी बड़ी कौमें थी जो कुव्वत के नशे में बरमस्त, और उसके बाद उनकी जगह वो जो दूसरी कौम आई है, तो पहली कौम का कुरान के अल्फाज में फिर अहादीस बाकी रह गई, कहानियां सिर्फ बाकी रह गई। उस कौम का कहीं वजूद